हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए अपने चैनल पर एक बिल्कुल लेटेस्ट रेसिपी लेकर आए हैं। दोस्तों, इसका स्वाद बिल्कुल 5 स्टार होटल की रेसिपी जैसा है। तो दोस्तों, आइए जाने की आखिरी चटपटी रेसिपी क्या है। दोस्तों, ये है शाही राजमा। शाही राजमा आपने बाज़ार में या किसी होटल रेस्टोरेंट में खाया होगा। दोस्तों, वही स्वाद अगर घर पे मिले तो क्या बात हो। तो आइए दोस्तों, जाने की बिल्कुल आसान तरीके से शाही राजमा घर पर ही कैसे बनाया जा सकता है। तो आइए शुरू करें। शाही राजमा घर पर कैसे बनाएं। दोस्तों, क्या आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल एंड प्लीज़ प्रेस द बेल आइकन। दोस्तों, ये हमने राजमा एक रात भिगो कर रखा था और अब हमने इसको बॉयल कर लिया है। दोस्तों, राजमा बनाने से पहले एक रात भिगो कर जरूर रखें। इससे आपकी गैस कम खर्च होगी और राजमा भी बहुत स्वादिष्ट बनेगा। इसमें डालने के लिए हमने ये लहसुन, प्याज और काली मिर्च, लौंग का पेस्ट तैयार करके रखा है। इसमें अदरक भी मिक्स किया है। ये मेथी के कुछ दाने हैं, हल्दी पाउडर, जीरा, नमक, मिर्ची पाउडर, गरम मसाला, धनिया पाउडर और ये इसमें डालने के लिए फ्रेश आरओ वाटर। राजमा को मैश कर लिया है और हम इसका पेस्ट बना रहे हैं ताकि हमारी ग्रेवी बहुत गाढ़ी हो जाए और स्वादिष्ट बने। अब हम देख रहे हैं कि हमारा ऑयल तैयार हो चुका है या नहीं। हमने इसको स्लो फ्लेम में गर्म करने के लिए रखा है। अब हम इसमें जीरा डालकर देखेंगे। ये हमने इसमें हाफ टेबल स्पून जीरा डाला है। अब हम इसको मिक्स कर रहे हैं। देखिए, ये भूनकर तैयार होने लगा है। इसका मतलब हमारा तेल ग्रेवी बनाने के लिए तैयार हो चुका है। अब हम इसमें नमक डालेंगे। ये हम इसमें टेस्ट के अनुसार नमक डाल रहे हैं। अब हम इसमें धनिया पाउडर डालेंगे। ये हमने हाफ टेबल स्पून इसमें धनिया पाउडर डाला है। करके भून रहे हैं। इसको तेल छोड़ने तक हम भूनते रहेंगे। जब ये मसाला भूनकर तैयार हो जाएगा, ये तेल छोड़ देगा। अब हमने इसमें थोड़ा सा पानी मिक्स कर दिया है ताकि हमारा मसाला जल ना जाए। अभी हम इसको और भूनेंगे। दोस्तों, लहसुन, प्याज और अदरक के पेस्ट को अच्छी तरह से भूनना चाहिए। हमारी ग्रेवी तभी अच्छी बनती है। अब इसमें 1 चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। स्वाद अनुसार मिर्ची पाउडर डालेंगे। एक चम्मच धनिया पाउडर, हमने
चलाते रहेंगे। देखिए हमारा मसाला अब तेल छोड़ने लगा है। इसका ये मतलब है कि हमारा मसाला भुनकर तैयार हो चुका है। अभी इसको चम्मच की सहायता से और चलाते रहेंगे ताकि हमारा मसाला अच्छे से भुन जाए और हमारी ग्रेवी बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बने। अब इसमें पहले से मैश करके रखा हुआ राजमा का पेस्ट डालेंगे। चमचे की सहायता से दोस्तों इसे चलाते रहेंगे और मैश करते रहेंगे ताकि हमारी ग्रेवी नीचे से जल ना जाए। देखिए हमारी ग्रेवी का मसाला पककर तैयार हो चुका है और इसने तेल भी छोड़ दिया है। अब इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे जो हमने पहले से गर्म करके तैयार करके रखा था। दोस्तों ग्रेवी में हमेशा गर्म पानी ही ऐड करेंगे। अब इसको चमचे की सहायता से मिक्स करेंगे। हमारी राजमा की ग्रेवी ऑलमोस्ट तैयार हो चुकी है। अब इसको चमचे की सहायता से चलाते रहेंगे ताकि जो पानी डाला है उसमें मसाला अच्छे से मिक्स हो जाए। अब इसमें बचा हुआ सारा राजमा डाल देंगे।
अभी अच्छी तरह से बॉयल कर रहा है। अब इसको ढक देंगे। इसको 5 या 10 मिनट तक ढककर पकने देंगे। और अब हमारा शाही राजमा पककर तैयार हो चुका है। दोस्तों हमारा शाही राजमा पककर तैयार हो चुका है। हम इसको सर्व करने के लिए बाउल्स में डालेंगे। हम इसको राइस के साथ, सैलेड के साथ, रायते के साथ और रोटी के साथ सर्व कर सकते हैं। दोस्तों हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी और ये रेसिपी आपको कैसी लगी। प्लीज़ कमेंट बॉक्स में हमें मैसेज करके ज़रूर बताइएगा। प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल एंड प्लीज़ प्रेस द बेल आइकन, ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियोस और लेटेस्ट रेसिपी अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंच सके।